बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शेफ़ सारा। आज मैं आपके लिए बहुत मज़े की डिश बना रही हूं जो कि मौसम की मुनासबत से बहुत अच्छी है। और ये ख़ास तौर पे नज़ला ज़ुकाम का मौसम हो तो उसमें वो बहुत अच्छी रहती है। तो खशखाश गोश्त बना रही हूँ जिसके लिए मैंने 100 ग्राम खशखाश ले ली थी, जिसको मैंने 2 घंटे पहले भिगो दिया था। और उसके बाद उसको अच्छे तरीके से ऊपर से निकाल के नीचे पत्थर अलहदा हो गया था। उसका भी धोने का तरीका मैं आपको बाद में बताऊंगी। फ़िलहाल वो मैं कर चुकी हूँ, उसकी वीडियो नहीं बना पाई, लेकिन मैं दोबारा जब भी वीडियो बनाऊंगी तो उसके धोने की वीडियो अलग से बनाऊंगी। तो मैं आपको तरीका बता देती हूँ, क्योंकि सबसे पहले मैंने 2 घंटे खशखाश को एक बर्तन में भिगो के रखा और वो थोड़ी सी फूल गई। फिर उसके बाद मैंने ऊपर ऊपर से सारी जो है खशखाश उतार ली। एक दफ़ा उतार ली, उसके नीचे जो पत्थर था वो मैंने फेंक दिया। फिर मैंने दोबारा नया पानी डाला और फिर मैंने खशखाश को दूसरे बर्तन में निकाल लिया और फिर जो पत्थर था, मट्टी थी, वो सब नीचे रह गई। इसी तरह से मैंने 2-3 दफ़ा कर लिया। और उसके बाद फिर मैंने इसको अच्छे से ब्लेंडर जार में डाल के मैंने इसको बहुत अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल के पीसती रही और ये पीस के काफ़ी सारी फूल गई। तो अभी वो मेरे पास फ्रोज़न है, मैंने उसको अभी मेल्ट करने के लिए रखा हुआ है। उतनी देर में हम इसकी बाकी चीज़ों की तैयारी करेंगे। तो सबसे पहले इसको मैं मटन में बना रही हूँ। आप चिकन या बीफ में भी बना सकते हैं और खाली भी बना सकते हैं। तो इसके लिए आधा किलो मैंने मटन ले लिया हुआ है और एक बड़े साइज़ का प्याज है मेरे पास, और इसमें 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक पेस्ट के हैं। तो पहले इसका गोश्त गलाएंगे, फिर उसके बाद बाकी का प्रोसेस करेंगे। जी, नमक है, इसमें सुरख मिर्च है, पिसा गरम मसाला, पिसा धनिया और हल्दी, और ये अज्जा भी मैं पानी में डाल दूंगी। इसके अलावा 1 गिलास पानी मैं पहले डाल चुकी हुई हूँ और आधा गिलास मैं और डाल दूंगी ताकि ये अच्छे तरीके से गोश्त गल जाए। जब ये गोश्त गलेगा फिर नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। ये इसके 2-3 पार्ट्स हैं जो कि देखने वाले हैं, इसलिए पूरी वीडियो लाजमी देखिएगा, इसको स्किप मत कीजिएगा। तो मैं ये गोश्त गला लूँ, फिर मैं आपसे दोबारा मिलती हूँ। गोश्त मेरा गल चुका हुआ है और इसमें मैंने 1 कप ऑयल का डाला था और इसको मैं अच्छे तरीके से भून के फिर नेक्स्ट प्रोसेस करूँगी। तो मैं इसको भून लूँ, फिर मैं आपसे दोबारा मिलती हूँ। जी, फिर इसके बाद मैंने इसमें टमाटर पेस्ट डाला है, तकरीबन 1 टेबलस्पून भर के। आप इसकी जगह 2 टमाटर भी डाल सकते हैं। तो ग्रेवी की शक्ल आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत इसमें कलर भी आ गया और अच्छे तरीके से ये भुनी भी जा चुकी है। अब मैंने खशखाश को पीस कर फ्रोज़न कर दिया हुआ था, जो कि अभी तक पूरी तरह से मेल्ट नहीं हुई। तो मैं थोड़ी देर मेल्ट करने के बाद इसमें शामिल कर दूंगी और इसको हल्की आंच पे रख दूंगी थोड़ी देर के लिए, ताकि ये अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाए और ये भुनी जाए। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा, पूरी वीडियो लाजमी देखिएगा। मैं आपसे दोबारा मिलती हूँ जब तक ये खशखाश मेल्ट होती है। तो मैं इसके बाद आपसे दोबारा मिलती हूँ। मैंने खशखाश इसमें डाल दी थी और उसको अच्छे से भून लिया हुआ है। तो आपने भी ऐसे ही खशखाश को अच्छे से भून लेना है। अब इसके बाद मैं इसमें तकरीबन ½ kg दही डाल रही हूँ। थोड़ा सा ज़ीरा मैंने इसमें डाला है। ज़ीरा पहले डालना भूल गई थी, मैंने दही में शामिल कर दिया ताकि ज़रा गल जाए। तो अब इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे। तो ये एक रेमेडी भी है जिन लोगों को बहुत ज़ुकाम रहता हो और जिनके बाल वक्त से पहले सफ़ेद हो रहे हों और या जिनके गले में रेशा गिरता हो, तो उसके लिए ये बहुत अच्छी रेमेडी है। तो आप खशखाश को वैसे भी शेक वगैरह में भी डाल के पी सकते हैं, लेकिन अगर आपके जिस्म में दर्दें होती हों, जोड़ों के दर्द हो, तो उसके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। आप इसको बना के तो बहुत एक तो इसकी डिश को एंजॉय भी करते हैं, दूसरा ये आपकी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। तो मुख्तलिफ़ बीमारियों से भी आप बच जाते हैं।
तो इसको मैं अच्छे तरीके से भूनने के बाद, एक इसका और स्टेप रहता है, वो मैं इसको भूनने के बाद मैं दोबारा आपसे मिलती हूँ तकरीबन 10 मिनट के बाद। जी, दही का पानी तकरीबन सूखने वाला है, तो इसका लास्ट और फाइनल जो है वो इसको रेडी कर रही हूँ। अब एक प्याज मैंने ले लिया है, जिसको मैंने चॉप कर लिया था, और इसको आधा कप ऑयल में मैंने गोल्डन कर लिया। तो अब वो इसमें डाल दूँगी। बहुत मज़े की डिश भी तैयार होती है, और ये एक आपके लिए रेमेडी भी है। तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत से मरीज़ होते हैं जिनकी टांगों में दर्द होता है, जिस्म में दर्द होता है, नज़ला ज़ुकाम रहता है, बाल सफ़ेद हो रहे हैं। तो उसके लिए ये बहुत स्पेशल रेमेडी है, और एक डिश भी है जिसको आप बहुत इंजॉय करेंगे। इसको बेशक पराठे के साथ खाएं या तंदूर की रोटी के साथ खाएं, या जैसे भी आपको अच्छा लगे। ये मटन में बना हुआ है, आप इसको चिकन या बीफ में भी बना सकते हैं। जो गोश्त नहीं खाते इसको खाली भी बना सकते हैं। वो इसी तरीके से है, थोड़ा बहुत प्रोसेस चेंज हो जाएगा, क्योंकि गोश्त को जो हम वैसे गलाते हैं मसाला वगैरह डाल के, तो आपने इसी तरह से प्याज़ों को मसाला बना के अच्छी तरीके से आपने गला लेना है, और उसके बाद फिर ये नेक्स्ट प्रोसेस करना है। तो जो लोग मटन में पसंद करते हैं वो मटन में इसको बनाएं, जिससे जिस्म में ताकत भी पैदा होगी, और आपका नज़ला ज़ुकाम भी ठीक होगा, और आपके बाल वगैरह जो वक्त से पहले सफ़ेद हो रहे हैं वो रुक जाएंगे, क्योंकि ये ताकत देती है हमारे जिस्म को। तो मैं इसको अच्छे तरीके से भून लूँ, फिर मैं आप इसको दिखाती हूँ आपको इसका पूरा प्रोसेस। जी, मज़े की खशखाश रेडी हो चुकी हुई है, खशखाश गोश्त रेडी हो चुका हुआ है। आप इस पे हरा धनिया भी गार्निश कर सकते हैं। तो आप इसको जैसे भी चाहें, आप इसको पराठे के साथ इस्तेमाल करें, रोटी के साथ इस्तेमाल करें, नान के साथ इस्तेमाल करें, और इसको अपने तकरीबन महीने में एक दफ़ा इसको लाजमी पकाया करें। इससे काफ़ी अच्छे जो है आपको इसके फ़वाइद मिलेंगे, जो कि आपको बहुत अच्छे लगेंगे। उम्मीद है कि ये चटपटी मज़े की रेमेडी और रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ और अगली रेमेडी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।